दोस्तों ये देखिए भाई कितनी जल्दी जल्दी चिकन को काट रहा है। भाई की स्पीड देखिए। और ये देखिए भाई ने मतलब कि 1 मिनट भी नहीं लगाया मुर्गे को पूरा छीनने में। ये देखिए स्पीड कितनी जल्दी जल्दी काट रहा है। लो भाई, अभी इसकी खाल उतार दी। अभी इसकी कटिंग शुरू करेगा। ध्यान से देखना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ले भाई, अभी इसकी खाल उतारती भाई ने। अभी इसकी कटिंग शुरू करी है। ये लो, ये इसका गंद निकालते हैं जो चर्बी है। ये भाई लो, ये देखिए भाई की स्पीड देखिए आप, कितनी जल्दी जल्दी कर रहा है। आप देखोगे तो 1 मिनट भी नहीं लग रहा भैया को पूरा